सब्सक्राइब कीजिए केपीए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो ये है साउंड बोट का ब्लूटूथ स्पीकर SV571। इसकी बिल्ड क्वालिटी आप देख ही रहे हो, जैसा कि मैं दिखा चुका हूँ पहले भी। इसमें डुअल स्पीकर एंड सब वूफर है एक बीच में, दिखेगा नहीं इतना अच्छे से वो। चलो इसकी साउंड क्वालिटी के लिए मैं वीडियो बनाया हूँ। चलो इसकी साउंड क्वालिटी आपको दिखा देता हूँ। ये BLC में एक्चुअली चल रहा है, लैपी से अभी तो। ये था VLC में वीडियो का। अब ऑडियो दिखाता हूँ।